दोस्तों, क्या आप हमेशा खुश रहना चाहते हैं और अपनों को खुश रखना चाहते हैं? बहुत से लोग को ये प्रश्न हमेशा रहता है कि क्या खुद से प्यार करना, खुद के बारे में सोचना स्वार्थ होता है? लेकिन सच ये है कि खुद से प्यार करने वाला व्यक्ति कभी स्वार्थी नहीं होता है, क्योंकि खुद की देखभाल के बिना आप दूसरों का भी देखभाल नहीं कर सकते हैं। आज इस वीडियो में हम आपको चार बातें बताने वाले हैं जिससे आप हमेशा खुश रहेंगे। मशहूर हॉलीवुड पॉप स्टार ब्रिटनी स्पियर्स ने जिंदगी के बारे में चार महत्वपूर्ण बातें बताई हैं जिससे आपके जीवन में अनेकों खुशियां आ सकती हैं। पहली बात, आपको हमेशा झूठी तारीफों से बचना चाहिए। तारीफ पाने की इच्छा कभी न रखें, यह खुशी में बड़ी बाधा बन सकती है। जब उनका कोई शो खराब होता है तो वो जानती है कि उनका प्रदर्शन अच्छा नहीं रहा, इसलिए तारीफों को कभी दिल पर नहीं लेती है। उनका कहना है कि हमें झूठी तारीफों को पहचानना आना चाहिए। दूसरी बात, किताब तनाव से हमेशा बचाती है। किसी भी तरह के तनाव से बचने का सबसे अच्छा तरीका है हर रात कोई किताब पढ़े। इससे आपका दिमाग तनाव देने वाली बातों को सोचना बंद करता है और आप नए खुशनुमा अनुभव पा सकते हैं। तीसरी बात, सबके नज़रिए का सम्मान करें। हमें यह उम्मीद नहीं रखनी चाहिए कि लोग चीज़ों को आपके नज़रिए से क्यों नहीं देखते। आप चीज़ों को उनकी नज़रिए से देखना शुरू करें, क्योंकि जो आप हैं वो आप हैं। इसी तरह से दूसरों के नज़रिए का भी सम्मान करें। ऐसे सम्मानजनक रिश्तों से ही तो हमें खुशियाँ मिलती हैं। चौथी बात, आपको तनाव का असर सिर्फ आप पर नहीं होता। तनाव होना स्वाभाविक बात है, लेकिन इस पर नियंत्रण होना भी ज़रूरी है, क्योंकि आपका तनाव आपके परिवार, खासतौर पर आपके बच्चों पर बुरा असर डालता है। दुनिया में आपको हर तरह के पहलू देखने को मिलते हैं। बुरे पक्ष की बुरी सोच, अच्छे पक्ष की अच्छी सोच, इन दोनों का अपना मोल है। लेकिन जब आप अच्छे पहलू पर ज़्यादा फोकस करते हैं तो जीवन आसान और खुशनुमा सा लगने लगता है। बेशक निर्दय पक्ष को भूलना आसान नहीं होता, लेकिन तब भी अच्छे लोग, अच्छा माहौल आपको अच्छा अनुभव देते हैं। अंतिम सत्य यही है कि खुद से प्रेम करना सीखें और आप पाएंगे कि सब कुछ आसान लगने लगा है। तो गाइस, कैसी लगी ये वीडियो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। ऐसे ही वीडियोस के लिए शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लें। थैंक यू सो मच।